स्प्लेंडर प्लस गाड़ी है। कई बार इसमें से टिक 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 का आवाज़ आता है भाई, आखिर क्यों आता है? होता क्या है, दोनों ये ढक्कन खुला हुआ देख रहे हो, एक ऊपर हो गया, ये ढक्कन हो गया, ठीक है, टैपिट कवर का, एक नीचे हो गया, ठीक है, एक यहाँ पे नीचे है, ठीक है, ये खोल रहा हूँ, गोटी लगा हुआ है, देख रहे हो, ये यहाँ पे टैपिट होता है। टैपिट लूज होने के बाद टिक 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 का आवाज़ आने लग जाता है। ये दोनों ढक्कन खोल के टाइमिंग मिला के इसको टैपिट रिंच से, ठीक है, आपको मिला लेना है, ठीक है, बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है, बिल्कुल मस्त हो जाएगा, मक्खन की तरह आवाज़ होगा भाई, ठीक है। कभी भी आपको आवाज़ आ रहा है तो मिस्त्री को दिखा लेना है, फिर प्रॉब्लम क्या है क्या नहीं है, ठीक है, वो मिस्त्री चेक करने के बाद ये टैपिट मिला देगा, बिल्कुल ओके हो जाएगा गाड़ी, कोई दिक्कत नहीं आएगा गाड़ी में, ठीक है। आवाज़ ये सुनने में बहुत बुरा लगता है, ठीक है, टिक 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 टिक, मतलब रोड पे चलने के बाद लगता है भाई इंजन में से कैसा आवाज़ आ रहा है भाई, अच्छा नहीं लगता है आवाज़, ठीक है। इसके वजह से भाई ये टैपिट ढक्कन दोनों खोल के टैपिट मिला लेना है, 8-9 के पाना लगेगा, ठीक है। उसके बाद टैपिट रिंच होता है, ठीक है, वो दोनों लूज करके इसको टाइट करके, ठीक है, 0/0 mm में, ठीक है, टाइट करके इसको बिल्कुल परफेक्ट कर लेना।